बांदीकुई स्टेशन पर जानवर भी करते हैं सफर। जी हां, आपको जानकर आश्चर्य हो रहा है, पर बांदीकुई रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म पर मौजूद इन जानवरों को देखकर तो कुछ ऐसा ही लगता है कि मानो ये भी ट्रेन का इंतजार कर रहे हैं। ए श्रेणी के रेलवे स्टेशन पर यात्रियों की सुरक्षा के प्रति लापरवाही उनके लिए जानलेवा तक सिद्ध हो सकती है। कोमो बस ये स्थिति आमतौर पर आसानी से नजर आ जाती है।